हेलो हाय अस्सलाम वालेकुम टू माय यूट्यूब चैनल गाइस। तो ये लास्ट नाइट की वीडियो लाइक फ्रीजिंग वेदर हो रहा था और लाइक आइस ब्लैक आइस हो गया था और लाइक बहुत से लोग सोचते गिरे भी हैं और कुछ लगा भी लगा सम पीपल आर सेफ सो या। तो ये जितना भी लाइक एज यू कैन सी ट्री भी जो है बिल्कुल आइस जैसा हो गया। तो ये आइस तो लग रहा है डेंजर था बहुत, ब्लैक आइस हो गई थी। तो नेक्स्ट डे वी वेंट टू चलो फ्रेश को। तो यहाँ पर लाइक कनाडा में फ्रेश को नाम से भी एक स्टोर है और एक चलो फ्रेश को से भी है। जो चलो फ्रेश को वहाँ पर लाइक इंटरनेशनल देसी सामान अवेलेबल होता है ज़्यादा से ज़्यादा। सो वेंट टू चलो फ्रेश को गेट समथिंग। यूजुअली हम शॉपिंग चलो फ्रेश को से नहीं करते। आई एम शोइंग माई बूट्स एज वेल। लाइक लंबे होते हैं, बड़े चावल होते हैं। सो आटा उठाने की कोशिश कर रही हैं, वहाँ पर उनसे नहीं उठा। सो आई वाज लाइक आई विल हेल्प हर यूज रॉयल चक्की का आटा। हमने सोचा थोड़ा सा दही भी ले लें, तो दही के लाइक बिग साइज ले लिया। नेक्स्ट वी गॉट द एग्स, बिग ट्रे ऑफ एग। दो हमने ले लिया क्योंकि हमारे पास चिल्लर नहीं थी इस पर डालने के लिए। 25 फ्रेंड्स जी, दूध ले लें दो। So then we got some milks. So as you can see, this guy is mopping and then basically self-service भी होती है but doing it self. So ये meat shops हैं, meat halal और जो भी non halal, and some dry fruits. बेसिकली हम हालात इकबाल से जो है गोश्त लेते हैं इकबाल स्टोर से। यू कैन सी सम जूसेस हियर, फ्लेवर ऑफ द जूसेस एंड सम पापड़, रिंग वाले पापड़, मसाले वाले, माय फेवरेट। दिस इज ऑल वी गॉट एंड वी आर हैविंग सम कुकीज। I'm such a mind. Meanwhile, we are showing up our faces. I say hello. रमजान की आमद मरहबा। खजूर भी आ गए हैं। खजूर नहीं वो है, ये वो है खजूर नहीं, वो मुझे वो लग रहा है। डेट्स है। ये क्या बोलते हैं? They are dates. Compass date. उसको उर्दू बोलते हैं। रह गया था तो ये वाले जो है एप्पल साड़ा है। हाँ अभी वॉलमार्ट से लिया ना वो एप्पल साड़ा है। चलो फ्रेश यहाँ पर एक फ्रेश को भी होता है और चलो फ्रेश के वहाँ पर लाइक सारा इंटरनेशनल देसी सामान भी मिल जाता है। एंड देन फ्रेश को में थोड़ी मुश्किल होती है, ठंड हो रही है। कोई नहीं प्लीज इग्नोर द मैस। घर जाके हमने आलू के पराठे खाए एंड इट वाज सो डिलीशियस एंड एट द साइड चाय फॉर द बॉयज। थैंक यू गाइस फॉर वाचिंग माय वीडियो।